मेरा हालत क्या हो गया। हे गाइस, वेलकम टू बैक माय यूट्यूब चैनल। सो गाइस, आप लोग कैसे हो? आई होप आप सब ठीक होंगे। और गाइस, आज मैं किचन में हूँ। बहुत दिनों से आप लोगों ने इतना रिक्वेस्ट कर रहे थे। तो गाइस, आज का जो चैलेंज वीडियो है, हॉट स्पाइसी फूड कुकिंग एंड स्नीजिंग चैलेंज। तो गाइस, मैं यहाँ पर बोल रही थी बट ठीक से बोल भी नहीं पा रही थी। पूरा किचन में इतना धुआं हो रहा था ना, और मतलब आंखों में पूरा जलन सा हो रहा था, इसलिए मैंने वॉइस रिकॉर्ड कर दिया। तो आप लोग वीडियो को देखिए और एंजॉय कीजिए। तो आँखों तो पहले से जल रहा है बट अभी मैं करती हूँ, आप लोग देखते रहिए। ये मैं दे रही हूँ कढ़ाई। आँखों पर जल रही थी, आँखों से पानी निकल आया। गाइस देखिए, यहाँ पर मैं मसाला भून रही हूँ। और गाइस, इसमें जो मिर्ची का जो तीखा सा, मतलब क्या बोलते हैं उसको, वो भी नहीं पता मुझे। मतलब जो स्मेल आ रहा था ना, मतलब पूरा नाक में और आँखों में पूरा जलन हो रहा था। और नाक से तो आप लोग आपको बता नहीं सकती। आगे देखिए मेरा हालत क्या होता है, मतलब हालत ख़राब हो गया था। कि मेरा हालत क्या हो गया। और यहाँ पर देखिए हो रहा है। आप लोग क्या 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 बोलते हो करने के लिए, मैं सब कुछ कर रही हूँ आप लोगों के लिए। आप लोग प्लीज़ वीडियो को देखिए और देखिएगा इस मसाला का जो क्या बोल जल रहा है एकदम। गाइस, ये चैलेंज बहुत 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 मुश्किल लग रहा है। मेरा चार्ज भी ख़त्म हो गया। बहुत ही मुश्किल है गाइस ये वाला चैलेंज। खांसते खांसते पेट में दर्द करने लगा। दम घुट रहा है मेरा। खिड़की भी बंद है, एडजस्ट फैन भी नहीं लगाया है, ऐसे किचन में बना दी। पूरा पिंक कलर है ना, इससे पूरा एकदम लाल लाल सा आ रहा है। पेंट ही ऐसा कलर है जो लाइट की वजह से और लाल लाल लग रहा है। सामने से मेरा हालत देखिए गए, नाक से बह रहा है पूरा। गाइस, पता नहीं ये सर में बहुत दर्द कर रहा है और पेट में बहुत
गाइस ये वीडियो मेरे लिए मतलब बहुत ही हार्ड था, क्योंकि मैंने ऐसा चैलेंज कभी किया ही नहीं है। तो गाइस प्लीज़ आप लोग इस वीडियो को देखिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और गाइस लगता है मेरा तबीयत अब ख़राब होने वाला है, क्योंकि मुझे स्नीजिंग के साथ खांसी भी आ रहा था और पेट बहुत दर्द करता था, और गाइस उल्टी सा मतलब वॉमिटिंग जैसा फील हो रहा है। पता नहीं क्यों, क्योंकि मैंने ऐसा कभी किया नहीं है। तो गाइस प्लीज़ वीडियो को, और गाइस प्लीज़ आप लोग देखिए और कमेंट करके बताइएगा वीडियो कैसा हुआ है। लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और गाइस अब मैं ऐसा वीडियो नहीं बनाने वाली हूँ, क्योंकि बहुत ही तकलीफ़ होता है। तो बस आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे आपके एक नई रिक्वेस्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय।